दोस्तों एक एम्पलीफायर आया है जो कि मैंने ब्लूटूथ कनेक्ट कर दिया है क्योंकि इसमें फटाफटा साउंड आ रहा है। फटाफटा साउंड आ रहा है। फटाफटा साउंड आ रहा है। आइए इसको खोल के रिपेयर करते हैं। एक कंडेंसर फूल गया है, इसकी वजह से भी हो सकता है। ये देखिए कंडेंसर फूल गया है जो कि इसी के वजह से हो रहा है। आइए इसको खोलते हैं। आइए दोस्तों देखिए कंडेंसर मैंने खोल दिया। देखिए कैसे जला हुआ है। आइए नया लगा के देखते हैं। नया लगा के देखिए, नया लगा दिया। नया लगाने के बाद आइए टेस्ट करते हैं। टेस्ट करते हैं।
28 वोल्ट। दोस्तों देखिए, ओके हो गया, तो कंप्लीट हो गया आपको। पूरा सही हो गया। आपका एक कंडेंसर में ही प्रॉब्लम था जो कि फट गया था। ये पूरा ओके हो गया।